Thank you, Lord. Bless your name, Lord. Bless your name. Bless your name. Bless your name. Bless your name. Bless your holy name. We praise you, Lord. We glorify your holy name. Glorify your holy name. Glorify your holy name. We praise you, Father. Bless you, bless you, bless you, bless you. Bless you. Bless your holy name. Lord, we praise your holy name. Hallelujah. Lord, we bless you. Lord, we glorify you. Hallelujah. We exalt you, exalt you, exalt you, exalt you. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Let's all pray for Sunita Kaurji. This is her birthday. And let's all pray for her. Everybody join me in praying and releasing Lord's very peculiar blessing upon her this day. Lord, we pray for your daughter Sunita Kaur, that you would visit her, Lord, this day, that you will fill her heart with your presence. Lord, we pray that there would be the impartation of a very special and peculiar presence of yours over her life. Lord, may you surround her with the songs of victory and the songs of joy. Lord, flood her heart with your peace, with your light, and grant her, Lord, the light of your countenance. Grant her health and wellness and a long life that is impactful, Lord, that leaves a lasting impression on the lives of many. Bless her and bless her loved ones this day, we pray, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. In Jesus' name. Last night, main almost sari raat jag raha tha aur I slept around 4 o'clock. Therefore, I could not wake up for the early morning. Whole night, I was up. Hallelujah. Isliye early morning, main wake up nahi hua. Hallelujah. Because I spent almost the whole night. तो आइए अब हम प्रार्थना करते हैं. हालेलुया. थैंक यू जीसस ऑफ नाज़रेथ. थैंक यू किंग ऑफ ग्लोरी. वी ब्लेस यू लॉर्ड. वी प्रेज यू दिस डे लॉर्ड. वी एग्जॉल्ट योर नेम. दिस इज द डे दैट द लॉर्ड हैज मेड. लॉर्ड, दिस डे इज गोइंग टू ब्रिंग ब्लेसिंग्स. लॉर्ड, दिस डे वी विल सी योर फेस इन अ न्यू लाइट. हालेलुया. Thank you, Lord, that this is the day that you created. This is custom-made day for us, Lord. And we will rejoice in this day and we will glorify you. Hallelujah. Hallelujah. Charles Haddon Spurgeon was a great English preacher. Charles Haddon Spurgeon, England ke ek bahut mahan pracharak the. Aur परमेश्वर ने उनको बहुत अद्भुत रीति से इस्तेमाल किया. चार्ल्स स्पर्जन वॉज यूज बाय द लॉर्ड ऑल ओवर द वर्ल्ड. वेर एवर द लॉर्ड टुक दिस मैन, रिवाइवल्स ब्रोक आउट. द मैसेजेस दैट ही प्रीच्ड लेफ्ट लास्टिंग इम्पैक्ट ऑन द लाइव्स ऑफ पीपल. ही वॉज वेरी प्रोफाउंडली डीप इन द लॉर्ड. और चार्ल्स हॉडन स्पर्जन ने बहुत लंबी उम्र भोगी. और चार्ल्स हॉडन स्पर्जन बहुत साल पहले इस धरती पे प्रीच करते थे, तो उस समय दुनिया बहुत अलग थी. चार्ल्स स्पर्जन बिकेम ओल्ड, वेरी वेरी ओल्ड, एंड ही वॉज लिविंग इन इंग्लैंड इन अ कंट्री साइड, एंड ही वॉज पास्टरिंग अ चर्च इवन व्हेन ही वॉज ओल्ड. तो उन दिनों में सड़कें कच्ची थीं, मिट्टी की थीं. And it had been raining for long, long days. बारिश पड़ रही थी काफ़ी दिन से, तो सड़कें जो है कीचड़ से भरी हुई थी. And it was raining persistently.
तो चार्ल्स स्पर्जन वॉज मूविंग ऑन द रोड व्हेन इट वॉज रेनिंग डॉग्स एंड कैट्स और कैट्स एंड डॉग्स एंड ही हैड अम्ब्रेला इन हिज हैंड और बारिश में चार्ल्स स्पर्जन जा रहे थे और सामने से एक जवान आ रहा था जो पास्टर चार्ल्स के ही विलेज का था और जब वो चार्ल्स स्पर्जन के पास आता है तो चार्ल्स स्पर्जन से कहता है कीचड़ कीचड़ था चारों और बारिश पड़ रही थी तो वो चार्ल्स स्पर्जन से कहता है रेवरेंड व्हाट अ नास्टी डे टुडे। चार्ल्स स्पर्जन छाते के नीचे होते हैं वो अपने छाते को फोल्ड करते हैं उस लड़के की ओर देखते हैं बारिश पड़ रही है तेज और कहते हैं नो माई सन दिस इज़ नॉट अ नास्टी डे दिस इज़ द डे दैट द लॉर्ड हैज़ मेड। वो छाते को घुमाते हुए कीचड़ में नाचना शुरू कर देते हैं और कहते हैं दिस इज़ द डे दिस इज़ द डे दैट द लॉर्ड हैज़ मेड दैट द लॉर्ड हैज़ मेड we will rejoice and be glad in it and be glad in it this is the day that the lord has made we will rejoice and be glad in it this is the day that the lord has made aaj se लगभग 21 साल पहले मैं दिल्ली में शाहदरा में एक इलाका है जिसका नाम है मानसरोवर पार्क। मानसरोवर पार्क के बीच में एक बहुत बड़ा पार्क है मानसरोवर पार्क। उस पार्क में मैं प्रभु यीशु मसीह के सुसमाचार का प्रचार कर रहा था 21 साल पहले और दिल्ली की ईस्ट दिल्ली की सभी चर्चेस उसमें शामिल थीं और बहुत बड़ा एक मीटिंग था 10,000 लोग था उस मीटिंग में 21 साल पहले और मैं प्रचार कर रहा था 3 दिन की सभा थी। तो जब मैं प्रचार करने के लिए स्टेज पे था तो बहुत घनघोर बादल आ गए। सितंबर का महीना था मुझे याद है बहुत काले बादल आए और मैं बिल्कुल ड्रेस्ड अप प्रचार के लिए तैयार और 8:30 उन्होंने मुझे बोला था कि 8:40 पे आपको माइक देंगे हम। आराधना चली आराधना हो रही थी मैं भी प्रभु की आराधना संघ में कर रहा था तो 8:42 पे एग्जैक्टली अनाउंस किया और उन्होंने माइक्रोफोन मुझको दे दिया ब्रदर विल प्रीच द वर्ड और I was very young that time, very young. तो मैंने माइक लिया अपने हाथ में और मैं खड़ा हुआ और मुझे याद है मैंने काला कोट पैंट पहना हुआ था रेड टाई और वेरी नाइसली ड्रेस्ड अप। मैंने अपनी बाइबल खोली और मैंने एक छोटी सी स्लिप पे छोटा सा एक मैसेज लिखा हुआ था वो स्लिप होगी 3 inches by 2 inches की और मैंने पेन से लिखा था। मैं US से आया था एक बड़ा बढ़िया पेन लाया था मैं इंक से मैंने लिखा तो अचानक जब मैंने माइक लिया और प्रभु का नाम जोर से पुकारा तो बारिश आनी शुरू हुई हल्की लेकिन एक बहुत मोटी बूंद मेरी बाइबल पे गिरी और जो मैंने लिखा था ना वो एक बूंद से आधा तो ख़त्म हो गया मिट गया। तो मैंने देखा काले घनघोर बादल तो अचानक पवित्र आत्मा मेरे ऊपर जोर से उमड़ा। वहाँ पे एक दो ऐसे पास्टर थे जो हंसने लग पड़े थे कि अब क्या होगा। तो अचानक से खुदा का रूह मेरे ऊपर बड़े जोर से उतरा मैंने माइक लिया पवित्र आत्मा मेरे मुंह से बोलने लगा। मैंने लोगों को बोला खड़े हो जाओ सभी एंड गॉड गेव मी अ प्रोफेटिक वर्ड। प्रभु ने मेरे को बोला कि तू गा आज का दिन यहोवा ने बनाया है। मैंने ये गीत गाना शुरू किया। प्रभु ने मुझे कहा इसका पहला स्टैंजा तू ख़त्म नहीं करेगा बारिश रुक जाएगी। बारिश बहुत तेज पड़ने लगी और मैं खड़ा हुआ और मैंने प्रभु की आज्ञा मानी मैंने सबको खड़ा करवाया एक भी जन हिला नहीं वहाँ से। मैंने बोला आज तुम परमेश्वर के अद्भुत चमत्कार को देखोगे। मेरे एक स्टैंजा गाने से पहले बारिश रुकेगी घनघोर काले बादल और बड़ी तेज बारिश पड़ने लगी। जैसे हमने पहला स्टैंजा गाया प्रभु को महिमा मिले
भाई और बहनों, उसी के साथ वो बारिश रुक गई एकदम, बादल वहीं ठहर गए। यहां तक कि जो पानी ऊपर से चला हुआ था नीचे आने के लिए, वो भी हवा में रुक गया। भाई और बहनों, उसके बाद लोग, यू नो, पीपल, देयर फेथ रोज अप टू सच अ हाई लेवल। लोग जोर जोर से प्रभु के नारे लगाने लगे, जय जयकार करने लगे। प्रभु ने मेरी आत्मा में डाला, मैं आराधना के गीत गाने लगा। मैंने और 15 मिनट प्रभु की आराधना की और लोग चंगे होने शुरू हो गए। देयर वॉज अ लेडी इन व्हील चेयर, शी स्टूड अप, शी स्टार्टेड टू डांस। एक बंदा क्रचेज लेके आया था, उसने क्रचेज फेंकी और डांस करना शुरू कर दिया। बहुत अद्भुत काम प्रभु का होने लगा। 15-20 मिनट के बाद प्रभु ने बोला, अब तू छोटा सा संदेश देना है, एंड आई विल टेल यू व्हाट यू हैव टू स्पीक, डोंट वरी अबाउट योर नोट्स। तो मैंने सिर्फ 10-15 मिनट मैसेज दिया, उसके बाद फिर आराधना की। भाई और बहनों, हंड्रेड्स ऑफ पीपल वर हील्ड दैट नाइट। और अद्भुत चमत्कार ये हुआ कि जिस ग्राउंड में हम मीटिंग कर रहे थे, उस ग्राउंड, वो एक ऐसे स्क्वायर ग्राउंड था, उसकी लेफ्ट राइट फ्रंट एंड बैक पे मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बनी हुई थी, एंड इट वाज आरएसएस का इलाका था, आरएसएस के लोग थे वहाँ पे, बड़े पढ़े लिखे लोग दिल्ली के। तो जब मैंने ये गीत गा रहा था और मैंने भविष्यवाणी की कि बारिश रुक जाएगी तुरंत, कम से कम 2000 के करीब नए लोग भीड़ में आए हमारी और वचन सुनते रहे, वो अन्य जाति के लोग थे। और भाई और बहनों, जब मीटिंग समाप्त हुई, आपको मालूम सबसे बड़ा चमत्कार लोगों ने क्या बताया, सबसे बड़ा मिरेकल लोगों ने ये बताया कि जितने ग्राउंड में हमारा, जितना बड़ा ग्राउंड था उसमें 30,000 लोग आ सकते थे, इतना बड़ा ग्राउंड था, तो उसमें 14-15,000 के करीब लोग थे। हमारे ग्राउंड के अंदर बारिश की एक बूंद नहीं थी, और उस ग्राउंड की चार दीवारी के बाहर मूसलाधार बारिश थी। इतना पानी था कि गाड़ियां बहुत मुश्किल से हम निकाल पाए। परमेश्वर ने अपना हाथ ऐसे किया, उस ग्राउंड को कवर कर लिया। हालेलुया। तो प्रभु इतना पराक्रमी है, इतना सामर्थी है। उस मिरेकल को देख के मुझे बहुत सारे लोगों ने, जो उस लोकेलिटी में रहते थे, दे इनवाइटेड मी टू देयर हाउसेस। मैं उसके बाद, मीटिंग के बाद 2-3 दिन उस इलाके में ठहरा और कई लोगों के घरों में जा जा के मैंने प्रार्थनाएं की, यीशु मसीह का और वचन बांटा। हालेलुया, गॉड इज़ गुड। हालेलुया, एवरी डे ही क्रिएटेड। हमारे दिन में चुनौतियां हो सकती हैं, हमारे दिन में परेशानियां हो सकती हैं, हमारे दिन में सताव आ सकता है, हमारे दिन में शैतान के चैलेंजेस हो सकते हैं, लेकिन सच्चाई ये है कि हमारा हर दिन यहोवा ने बनाया है। हालेलुया, यहोवा जो बनाता है वो अद्भुत होता है। शैतान गंदगी डालता है, शैतान दूषित करता है, पल्यूट करता है, लेकिन यहोवा ने जो बनाया वो अद्भुत होता है। इन द बिगिनिंग गॉड क्रिएटेड द हेवन एंड द अर्थ, बेरेशित 12 एलोहिम एत हाश्यमायम वा एत हा अरेट्स। बट परमेश्वर ने पृथ्वी आकाश को बनाया, अद्भुत था। सेकंड वर्स में लिखा, बेडोल और सुनसान हो गई। और नबी कहते हैं कि यहोवा परमेश्वर ने पृथ्वी को बेडोल और सुनसान होने के लिए नहीं बनाया। तो किसने किया बेडोल और सुनसान होने का काम? दिस इज द रिबेलियस एंजल, आर्क एंजल, हु वॉज एक्सपेल्ड आउट ऑफ द प्रेजेंस ऑफ गॉड। उसे जब गिराया गया, यीशु मसीह कहते हैं, देखो मैंने शैतान को बिजली की नाई गिरते हुए देखा। उसके गिरने से सारी सृष्टि अस्त व्यस्त हुई। हालेलुया, हालेलुया, थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड जीसस। ब्लेस यू जीसस, ग्लोरीफाई योर नेम लॉर्ड, वी ग्लोरीफाई योर नेम, ग्लोरीफाई योर नेम, थैंक यू लॉर्ड, वी ब्लेस यू, थैंक यू लॉर्ड, वी ब्लेस योर नेम,
We bless your name, Lord Jesus. Hallelujah. तो प्रभु का धन्यवाद करें. Hallelujah. Bless the Lord. Hallelujah. Just bless the Lord. बचन में बाइबल में लिखा है, In everything give thanks. For this is the will of God in Christ Jesus concerning you. In everything give thanks. In every situation give thanks unto the Lord. Not for everything, but in everything. कोई भी परिस्थिति है उसमें give thanks unto the Lord. उन सब चीजों के लिए नहीं, कई चीजें आपके जीवन में अंधकार की शक्तियां करती हैं. But Bible teaches us to maintain an attitude of gratitude. Hallelujah. धन्यवाद हो. Hallelujah. प्रभु आपका हम धन्यवाद करते हैं, धन्यवाद करते हैं, स्तुति करते हैं प्रभु. Lord, we bless you. We praise your holy name, Lord. We magnify you. Magnify you. We magnify you, Lord. We magnify you. Magnify you. Magnify your name, Lord. Magnify your name. We exalt you. Exalt your name, King of glory. Exalt you. Exalt you, King of glory. Exalt your name. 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 Hallelujah. मैं आपको कुछ वचन देना चाहता हूँ. मैं चाहता हूँ आप अपनी बाइबल खोलिए. Hallelujah. अपनी बाइबल खोलिए. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. परमेश्वर के वचन में से हम पढ़ेंगे कुछ. आप खोलिए अपनी बाइबल. प्रोवर्ब्स में से नीति वचन उसके 8 अध्याय में से हम पढ़ेंगे. नीति वचन 8 अध्याय, प्रोवर्ब चैप्टर नंबर 18. मैं आपको बाइबल में से देना चाहता हूँ. बाइबल किसे उत्तम बताती है? व्हाट डज द बाइबल से इज बेटर? उत्तम है, उत्तम है, उत्तम है. आप वचन में पढ़ते हो, प्रभु कहता है उत्तम है, श्रेष्ठ है, श्रेष्ठ है. तो आज मैं आपको बताऊंगा 17 श्रेष्ठ, 17 श्रेष्ठ क्या है. तो सबसे पहले पढ़िए आप. हालेलुया. प्रोवर्ब 3:14 एंड प्रोवर्ब 8:19. नीति वचन 3:14 और नीति वचन 8:12. नीति वचन 3:14 और नीति वचन 8:12. नीति वचन 3:14 3:14 और नीति वचन 8:19 है. नीति वचन 8:19, नीति वचन 3:12, प्रोवर्ब 3:14 एंड प्रोवर्ब 8:19. यहाँ पे प्रभु का वचन क्या बताता है? प्रोवर्ब 3:14 एंड प्रोवर्ब 8:19 में
प्रभु का वचन बताता है, विजडम इज बेटर देन गोल्ड। आपको किस चीज की कामना करनी है, कौन सी चीज ढूंढनी है अपने जीवन में? विजडम। हालेलुया। परमेश्वर का कलाम पुराने नियम में और नए नियम में हमें इशारा करता है। परमेश्वर के वचन को आपने पढ़ना है, उसमें परमेश्वर के इशारे समझने हैं। परमेश्वर का वचन पुराने नियम में बुद्धि के लिए नियरली 100 वर्सेस हैं। 100 बार परमेश्वर का वचन बताता है बुद्धि उत्तम है, बुद्धि सर्वश्रेष्ठ है, बुद्धि सर्वश्रेष्ठ है, बुद्धि की भाल करो, बुद्धि के पीछे भागो, बुद्धि को ढूंढो, बुद्धि को हासिल करो, विद ऑल योर गेटिंग गेट विजडम। अपने पूरे जोश, अपनी पूरी सामर्थ, अपने पूरे बल के साथ बुद्धि को तलाश और बुद्धि को हासिल कर। हालेलुया। बुद्धि का पीछा कर। और परमेश्वर के वचन में पुराने नियम में सुलेमान की मिसाल दी गई है कि जिसने यहोवा से बुद्धि मांगी और अंडरस्टैंडिंग, विजडम एंड अंडरस्टैंडिंग, सोफिया एंड बिना, ये परमेश्वर से मांगा और इसके साथ परमेश्वर ने उसे धन दिया, यश दिया, सम्मान दिया, शक्ति दी, पराक्रम दिया, बड़ा नाम दिया, सब चीज़ें सेंत मेंत में मिल गई उसे। उसने केवल बुद्धि मांगी। और नए नियम में याकूब प्रभु यीशु मसीह का जो भाई था, यूसुफ और मरियम का बेटा था, याकूब एक बहुत अद्भुत प्रेरित था। बहुत सारे लोगों को मालूम नहीं प्रेरितों के विषय में, एक दिन हम अध्ययन करेंगे प्रेरितों के ऊपर, अपोसल्स, प्रेरित कौन थे, क्या उनका जीवन था, प्रेरितों ने क्या क्या किया और प्रेरित कहाँ कहाँ जाके शहीद हुए, इसके ऊपर अध्ययन करेंगे 2-3 सीरीज में। वील टॉक अबाउट हु दी अपोसल्स वर, प्रेरित कौन थे। तो जो प्रभु यीशु मसीह का भाई याकूब, जिसे जेम्स कहा गया है, असली नाम जो हिब्रू में है वह याकूब, उसको जेम्स कर दिया गया इंग्लिश में, बट द रियल नेम इज़ याकूब। तो जो याकूब है यीशु मसीह का भाई, वो पहले यीशु मसीह पे विश्वास नहीं करता था, लेकिन जब यीशु मसीह 500 लोगों के ऊपर प्रकट हुआ एक बार में, उनमें याकूब भी था, जब उसने जीवित यीशु मसीह को, जलाली यीशु मसीह को, रेजरेक्टेड यीशु मसीह को और अनंत यीशु मसीह को, अनलिमिटेड जीसस को देखा, तो वो भी यीशु मसीह का दास बन गया। और याकूब की पत्री देखें वो क्या लिखता है, लिखता है याकूब यीशु मसीह का दास। वो वहाँ ये नहीं लिखता याकूब जो यीशु मसीह का हाफ ब्रदर है, नो, वो यीशु मसीह का स्लेव बन गया। बेशक वो मरियम और यूसुफ का बेटा है, तो वो यरूशलम की कलीसिया का पासवान रहा, हिस्ट्री बताती है। और उसकी पत्री पढ़ के देखें, बहुत डायनामिक है। कई लोग सोचते हैं याकूब में और पॉल में विरोधाभास है, क्योंकि पौलुस कहता है रोमियों की पत्री में, क्या हमारा पुरखा इब्राहिम विश्वास से धर्मी न ठहराया गया, और याकूब कहता है क्या हमारा पुरखा इब्राहिम कर्मों से धर्मी न ठहराया गया। तो हम देखते हैं याकूब की लाइफ, याकूब अपने जीवन में प्रैक्टिकल लाइफ पे एम्फेसिस दे रहा है। याकूब कॉन्ट्राडिक्ट नहीं कर रहा पॉल को, याकूब एक ही सिक्के की दूसरी साइड बता रहा है। याकूब बहुत प्रैक्टिकल इश्यूज को डील करता है अपनी पत्री में। याकूब डांटता है पासवानों को, ऐसे पादरियों को झाड़ लगा रहा है याकूब, जो ये कहते हैं अमीर आदमी को तू आगे आ, तेरे लिए स्पेशल सर्विस हम देंगे, और गरीब को बोलते हैं तू पीछे जाके बैठ जा जहाँ डोरमैट पड़ा होता है, फुट स्टूल पे। तो याकूब कहता है ये सिन है इन द बॉडी ऑफ क्राइस्ट एंड यू विल बी जज्ड। प्रेरित याकूब वो खुदा का बंदा है जो कलीसिया के अमीर लोगों को लान तान करता है, हाय तुम्हारे ऊपर, तुम्हारा सोना गल गया, तुम्हारी चांदी करप्ट हो गई, तुम्हारे महंगे कपड़े को कीड़ा खा गया, तुमने धन जमा कर कर के दबा दबा के रखा, वो तुमने अपनी विनाश के दिन के लिए रखा है। जैसे
एक जानवर को पाला पोसा जाता है उसके काटने के दिन के लिए, वैसे तुमने ये चीज़ें इकट्ठा करके रखी हैं। वो हर चीज़ के विरोध में जो गलत थी कलीसिया में आवाज़ उठाता है, वो जुबान के ऊपर आवाज़ उठाता है, लोगों की जुबान की समस्या थी। उसी जीभ से प्रभु को आशीष कहते हैं, उसी जीभ से चुगली करते हैं। मसीह लोगों की प्रॉब्लम क्या है? जिस पासवान को, जिस खुदा के बंदे को, जिस खुदा की बेटी दास को, विश्वासी को जानते भी नहीं, उसके बारे में बकवास करते हैं, फालतू बकवास करते हैं। एक तो होता है किसी चीज़ को जाना परखा, दो या तीन गवाहों के द्वारा वो चीज़ सिद्ध हुई, दो या तीन गवाह हों जिनके द्वारा चीज़ सिद्ध हो। प्रभु के वचन में लिखा है, अगर किसी पे लांछन लगाना है, किसी को एक्यूज करना है, तो दो या तीन धर्मी गवाह होने चाहिए। मसीह की देह के अंदर जितनी कुरीतियाँ थी सबको प्रेरित याकूब एड्रेस करता है। जीभ के बारे में बताता है कि जीभ छोटा सा अंग है लेकिन पूरे इंसान को नरक में ले जाएगा। और भाइयों और बहनों सुन लीजिए, याकूब ये पत्री अन्य जाति के लिए नहीं लिख रहा, कलीसिया के लिए लिख रहा है। वो कलीसिया को बता रहा है कि तुम्हारे अंदर ये प्रॉब्लम है। लेकिन याकूब अपनी पत्री के शुरू में क्या लिखता है? शुरू में ये बता रहा है, बुद्धि की खोज करो, सीक विजडम। याकूब की पत्री पे कम से कम 15 घंटे से 20 घंटे की शिक्षा है, इतनी अद्भुत शिक्षा है ये। एटलीस्ट 15 सेशन लगेंगे हम याकूब को कवर करेंगे, हालेलुया। लेकिन याकूब बता रहा है बुद्धि मांगो। परमेश्वर का कलाम आपको इशारे करता है आपको मांगना क्या है। संसारिक चीजें अपने आप मिल जाएंगी, इसका वायदा किया उसने, प्रभु ने। ये सब तुम्हें पहले उसके राज्य को, उसके राज्य को, उसके राज को खोजो। पृथ्वी के राज्य को मत खोजो। ये जो जमीन के राज्य को खोज रहे आप, ये बंद करो। परमेश्वर के राज्य को खोजो और परमेश्वर की राइचियसनेस को खोजो। एंड ऑल दीज थिंग्स शैल बी एडेड, दे विल नॉट बी सब्ट्रैक्टेड, दे विल बी एडेड अनटू यू। गॉड विल एड देम, गॉड विल ओनली एड, गॉड विल ओनली मल्टीप्लाई। बुक ऑफ एक्ट्स ऑफ द अपोसल्स में हम देखते हैं परमेश्वर कैसे काम करता है। एक लेवल है जब परमेश्वर ऐड करेगा, तो हम देखते हैं प्रेरितों के काम पुस्तक में वचन में लिखा है, एंड द लॉर्ड वॉज एडिंग न्यू सोल्स। दो या तीन बार ये फ्रेज हमें मिलती है पहले 7-8 चैप्टर्स में, एंड द लॉर्ड वॉज एडिंग हु वर गेटिंग सेव्ड। प्रभु ऐड कर रहा है। लेकिन उसके बाद हम देखते हैं, एंड द चर्चेज वर मल्टीप्लाइड, एंड द चर्चेज वर मल्टीप्लाइड, एंड द चर्चेज वर मल्टीप्लाइड। एक लेवल पे वो ऐड करेगा, लेकिन एक हाई लेवल पे जब आपको ले जाएगा वो आपको मल्टीप्लाई करने लगेगा। हालेलुया। 9 में 9 जोड़ दिए जाए, 9+9=18 ऐड किया जाए। बट इफ 9 is multiplied by 9 इट बिकम्स 81। सो 81 इज ऑब्वियसली ग्रेटर देन 18। हालेलुया। अ लेवल विल कम व्हेन गॉड विल कंटिन्यू टू मल्टीप्लाई यू। ही विल नॉट सिंपली ऐड बट ही विल मल्टीप्लाई यू। सो जेम्स, यीशु मसीह के भाई की बात बताना चाहता हूं कि जेम्स एक घर में रहता था यरूशलम में, और उस घर का जो फ्लोर था वो पत्थर का बना हुआ था, स्टोन फ्लोर। तो जब प्रभु के दास को शहीद कर दिया गया, मैं कल आपको बता रहा था कि कैसे हेरोड द थर्ड, एंटीपास द वन, हेरोड द एंटीपास वन बट हेरोड द थर्ड था वो तीसरा राजा, जिसने, जो दुष्ट राजा था, जिसने मरवा दिया प्रभु यीशु मसीह के भाई याकूब को। कल मैं आपको बता रहा था कैसे कर्स, जो मर्डर का कर्स है, सेक्सुअल इमोरालिटी का कर्स है, और झूठ का कर्स है, ऑपरेशन का कर्स है, ये चौथी पीढ़ी तक चला जाता है। दैट्स व्हाट आई वाज टीचिंग यू यस्टरडे। और मैंने कल आपको बहुत शक्तिशाली संदेश है कल का, आप प्लीज़ उसे दूसरों के संग बांटिएगा और ख़ुद भी उसको बार बार सुनिए, कैसे वो कर्स फैमिली लाइन में फ्लो करता है और कैसे उसे तोड़ा जा सकता है, कल मैंने बताया आपको। तो याकूब के विषय में लिखा, जब याकूब की डेड बॉडी को विश्वासियों ने धोया, उसको
बैरी करने से पहले, तो लोग हैरान हो गए क्योंकि याकूब जो जेम्स है उसके घुटने की जो चर्बी थी, घुटने के आगे जो मांस था वो इतना मोटा था जैसे ऊंट का मांस हो, काला पड़ा हुआ था आगे से, क्योंकि याकूब घुटनों पे ही बैठा रहता था और प्रार्थना करता था। फिर याकूब के उस कमरे को, कोठरी को जब उन्होंने खोल के देखा, याकूब की कोठरी में जो फर्श था पत्थर का बना हुआ, उस फर्श के अंदर डिप्रेशन बने हुए थे, खड्डे बने हुए थे, क्योंकि वो वही जगह थी जहाँ याकूब घुटने टेक के दुआ करता था। उसके घुटने टेकने से सालों साल घुटने टेक के प्रार्थना करने से पत्थरों के अंदर खड्डे बन गए। ऐसा बंदा था याकूब। ये मत सोचिए कि वो प्रैक्टिकली बातें कर रहा है और उसके पास आत्मिक अनुभव नहीं है। बहुत सारे लोग यही आकाश लगा लेते हैं कि वो सिर्फ प्रैक्टिकल बातें कर रहा है, उसके पास रूहानी तजर्बा थोड़ा है। वो बहुत डीप खुदा का बंदा था। तो बेटर क्या है? विजडम, बुद्धि सब चीज़ों से बेटर है। हालेलुया। यू शुड सीक विजडम, बुद्धि के पीछे भागिए, स्वर्गीय बुद्धि, जमीनी ज्ञान के पीछे नहीं भागना। स्वर्ग से बुद्धि जो उतरती है वो बेटर है। दूसरी चीज विजडम क्या है? विजडम सोने से बेहतर है। नीति वचन प्रोवर्ब 3:14-8:19, नीति वचन कहौता 3:14, कहौता 9:18 में लिखा है बुद्धि सोने से बेहतर है। अब पढ़िए नीति वचन 3:14, नीति वचन 8:19, इसी वचन के दूसरे हिस्से, तो लिखा है बुद्धि चांदी से भी उत्तम है। पहले लिखा है बुद्धि सोने से उत्तम है, फिर लिखा बुद्धि चांदी से उत्तम है। अब तीसरी बात पढ़ें, उत्तम, थर्ड उत्तम, थर्ड बेटर, जो बुद्धि जो है वो मोतियों से, कीमती नगीनों से भी बेहतर है, रूबी से बेटर है। पढ़िए प्रोवर्ब नीति वचन 3:15 और नीति वचन 8:11, कहौता 3:15, कहौता 8:11, रूबी से बेटर है। रूबी लाल रंग के बहुत कीमती पत्थर होते हैं, कीमती पत्थर होते हैं, लाल रंग के जेम्स होते हैं, उससे भी बेहतर है। चौथा पढ़िए, चौथा पढ़िए, चौथा बेटर क्या है कलाम में? चौथा बेटर है प्रोवर्ब 12:9 में लिखा है, ए डिस्पाइज्ड मैन बेटर देन वन हु ऑनर्स हिम। 12:19 में लिखा है ए डिस्पाइज्ड मैन, एक तुच्छ जाने वाला व्यक्ति बेटर देन दी वन हु ऑनर्स हिम। 12:9, पांचवा बेटर क्या है कलाम में? ए लिटल विद फियर ऑफ गॉड इज बेटर देन ट्रेजर विद ट्रबल। प्रोवर्ब 15:16, नीति वचन 15:16, यहोवा के डर में जो आपको थोड़ा मिले वो खजानों से बेहतर है, खजानों से बेहतर है जिनमें मुसीबतें हैं। दौलत के आपको जखीरे मिल जाएं लेकिन आपकी जान तार तार हो जाए, उससे बेटर ये है कि आपको थोड़ा मिले पर आपको मिले यहोवा के भय में। हालेलुया। छठा बेटर क्या है? प्रोवर्ब 15:17, नीति वचन 15:17, ए डिनर ऑफ हर्ब्स विद लव इज बेटर देन फीस्ट वेयर देयर इज हेटर्ड। आपको साग पात के साथ खाना खाने के लिए मिले किसी के घर में, लेकिन वो घर प्यार से भरा हो, वो आपको बहुत ज़बरदस्त जो लेविश 5-star, 7-star, 7-course मील मिलता है ना, उससे बेटर है जहाँ पे नफ़रत है। नफ़रत वाले घर में ज़बरदस्त खाना खाने जाओ, उससे बेहतर है कि किसी घर में सागपात खा लो जहाँ प्यार है। 15:17, प्रोवर्ब 15:17। सातवां बेटर क्या है? सातवां बेटर है ए मैन स्लो टू एंगर इज बेटर देन हॉट टेम्पर्ड माइटी मैन। नीति वचन 16:32 पढ़िए,
नीति वचन 16:32, प्रोवर्ब 16:32, वहाँ पे लिखा है, ए मैन स्लो टू एंगर इज बेटर देन हॉट टेम्पर्ड माइटी मैन। जो इंसान धीरे से गुस्सा करता है वो उस इंसान से उत्तम है जो बहुत ताकतवर योद्धा है लेकिन उसे क्रोध बहुत आता है। वचन में ये भी लिखा है, जिस इंसान को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता हो ना, मतलब बहुत आउटरेजस एंगर आता हो, उसके संग दोस्ती मत करना। अब पढ़िए आप 8वां बेटर क्या है, ए मैन हु रूल्स हिज स्पिरिट इज बेटर देन एन इनटेम्परेट हीरो। एक ऐसा इंसान जिसका अपनी आत्मा के ऊपर अंकुश है, नियंत्रण है, वो उस इंसान से अच्छा है जो शहरों को जीत लेता है, हीरो है, बहुत तगड़ा योद्धा है। प्रोवर्ब 16:32 पढ़ें, नीति वचन 16:32, कहौता 16:32। 9वां बेटर क्या है, ए मोर्सल ऑफ ब्रेड विद क्वाइटनेस इज बेटर देन फीस्ट विद द स्ट्राइफ। 17:1 पढ़ लें, नीति वचन 17:1, कहौते 17:1 में क्या लिखा है। मैंने 15:19 नहीं बताया, मैंने 15:17 बताया था, फिर मैंने 16:32 बताया, फिर मैंने 17:1 बताया। 17:1 में लिखा है कि मैंने आपको ये बताया, 8वां, ए मैन हु रूल्स हिज स्पिरिट इज बेटर देन इनटेम्परेट हीरो। 16:32 में एक आदमी जो अपनी आत्मा पे राज्य करता है, वो बंदा जो गुस्से से भरा रहता है पर वो बहुत बड़ा योद्धा भी क्यों ना हो, उससे बेटर है। फिर 9वां मैंने आपको बताया, मोर्सल ऑफ ब्रेड विद क्वाइटनेस इज बेटर देन फीस्ट विद स्ट्राइफ। 17:1 में, प्रोवर्ब 17:1 में लिखा है, थोड़ी सी रोटी आराम से मिले वो बेटर है जो फीस्ट आप करें, बहुत बढ़िया जश्न का खाना खाएं लेकिन जहां लड़ाई झगड़ा हो। 10वां बेटर क्या है, 10वां बेटर, एन ऑनेस्ट पुअर मैन इज बेटर देन फूल विद परवर्स लिप्स। एक ईमानदार गरीब आदमी उस बंदे से जो बड़ा अमीर है, मूर्ख है, और जिसके होंठ जो हैं मूर्खता से भरे हैं, उससे बेटर है एक गरीब आदमी। प्रोवर्ब, नीति वचन 19:1 पढ़ लें, प्रोवर्ब 19:1, कहौता 19:1। 11वां नंबर बेटर क्या है, ए पुअर मैन इज बेटर देन ए लायर। एक गरीब आदमी झूठ बोलने वाले से अच्छा है, झूठ बोलने वाले से गरीब आदमी भला है। प्रोवर्ब 19:22, नीति वचन 19:22, कहौता 19:22। 12वां बेटर क्या है, इट इज बेटर टू ड्वेल अलोन इन अ स्मॉल प्लेस देन इन अ लार्ज वन विद ब्रॉलिंग वुमन। किसी व्यक्ति की, ये बड़ी स्केरी आयत है, किसी व्यक्ति की बीवी झगड़ालू हो, हर समय झगड़ा करती हो, लड़ाई करती हो, घर में हर समय कलेश रहता हो, तो नीति वचन में लिखा है नीति वचन 21:9 में और नीति वचन 25:24 में, प्रोवर्ब 21:9, प्रोवर्ब 25:24, कहौता 21:9, कहौता 25:24, दो बार लिखा है कि झगड़ालू औरत के साथ घर में रहने से, बड़े घर में रहने से बेटर क्या है, एक छोटे घर में रहना, अकेले रहना। और 13वां बेटर क्या है, 13वां बेटर भी सुनिए, 13th बेटर क्या लिखा है, इट इज बेटर टू ड्वेल इन विल्डनेस देन विद एन एंग्री एंड कंटेंशियस वुमन। किसी व्यक्ति की अगर बीवी झगड़ा करने वाली हो, कलेश करने वाली हो, निरंतर घर में झगड़ा और कलेश रहता हो, तो नीति वचन में लिखा है 21:19 में, प्रोवर्ब 21:19, प्रोवर्ब 21:19 में लिखा है कि ऐसे घर में रहने से बेटर है बंदा जंगल में जाके रहे। मनुष्य मरुभूमि में रहे, ये बेटर है।
चौदहवा बेटर क्या है, 14th, इट इज़ बेटर टू बी एग्जॉल्टेड देन टू बी अबेस्ड बिफोर मैन। 25, प्रोवर्ब 25 का 7, प्रोवर्ब 25 वर्स नंबर 7, कहौता 25 का 7, नीति वचन 25 का 7, इट इज़ बेटर टू बी एग्जॉल्टेड देन टू बी अबेस्ड बिफोर मैन। लोगों के आगे आपको तुच्छ किया जाए उससे बेटर है आपको सम्मान मिले। और 15th बेटर क्या है, पढ़िए 27, प्रोवर्ब 27 वर्स नंबर 5, नीति वचन 27 का 5, कहौता 27 का 5, प्रोवर्ब 27:5 क्या लिखा है, एन ओपन रिब्यूक इज बेटर देन सीक्रेट लव। ये बहुत गहरा वचन है, प्रोवर्ब नीति वचन 27 का 5। इसमें प्रभु कहता है किसी को सामने झाड़ दे, मुंह पे झाड़ उसको, सीक्रेटली उसे प्यार मत कर। यदि वो व्यक्ति बुद्धिमान है तो जब तू उसको मुंह पे झाड़ेगा, उसकी गलती उसे बताएगा, तो वो बंदा तुझे बाद में धन्यवाद देगा। समझ रहे हैं आप, ओपन रिब्यूक इज बेटर देन सीक्रेट लव। 16वां बेटर क्या है, 27, प्रोवर्ब 27 का 10, नीति वचन 27 का 10 पढ़िए, कहौता 27 उदा 10 आयत पढ़ें, नीति वचन 27:10, ए नियर फ्रेंड इज बेटर देन फार ऑफ ब्रदर। आपके पड़ोस में जो आपका पड़ोसी है, आपका पड़ोसी मित्र, वो आपके भाई से ज़्यादा काम का है जो दूर रहता है। जब आपके जीवन में कोई प्रॉब्लम आएगी तो आपका पड़ोसी आपके काम आ सकता है, ज़्यादा फायदेमंद होगा आपके दूर रहने वाले सगे भाई से। 17th बेटर क्या है, ये सारे बेटर हैं बाइबल के अंदर जो मैं आपको बता रहा हूँ। पूरी बाइबल में 17 बार ये टर्म यूज हुई है, बेटर देन, बेटर देन, तो 17 आपको दे रहा हूँ मैं। 17 क्या है, 28, प्रोवर्ब 28 की वर्स नंबर 6 पढ़ें, प्रोवर्ब 28 एंड वर्स नंबर 6 क्या लिखा है यहाँ पे, ए राइचस पुअर इज बेटर देन ए विकेड रिच मैन। एक धर्मी है और गरीब है, वो एक दुष्ट अमीर से, एक ऐसा बंदा है जो अमीर है लेकिन वो प्रभु में सही नहीं चल रहा, दुष्ट है, और एक ऐसा बंदा जो गरीब है लेकिन प्रभु के मार्गों में चलता है, वो गरीब आपके लिए भला है। ये 17 बेटर प्रभु हमें दे रहा है चॉइस के लिए, आपको किन्हें चुनना है अपने जीवन में, चूज द बेटर, डोंट चूज द वर्स। हालेलुया। तो नीति वचन बता रहा है कई बार जो आपको संसारिक चीज़ें लाभ दिखाई देती हैं वो असल में आपका नुकसान होती हैं, और बहुत बड़ा नुकसान होती हैं, इसलिए आपको बुद्धि से चलना है, समझ से चलना है। हालेलुया, हालेलुया। आज मैं शाम के समय फिर कंटिन्यू करूँगा कर्स के ऊपर टीचिंग, आज हम उसकी सेकंड फेज में चलेंगे, सेल्फ इन्फ्लिक्टेड कर्सेज के ऊपर आज हम बात करेंगे। प्लीज़ और लोगों को बताइए, जो लोग चाहते हैं प्रभु का वचन सुनना उनको बोले मेरी फेसबुक में रिक्वेस्ट भेजें, तो मैं उन्हें एक्सेप्ट करूँगा, वो भी संघ में जुड़ सकते हैं। यदि लोग सीरियस हैं कुछ जानने के लिए, सीखने के लिए, तो क्यों नहीं वो रिक्वेस्ट भेजेंगे और क्यों नहीं शामिल होंगे। मैंने इसे लॉक इसलिए किया क्योंकि बहुत गलत लोग गलत कमेंट कर रहे थे, इसलिए सिक्योर किया थोड़ा इसे। तो यदि वो सब लोग जुड़ेंगे तो संगति करेंगे, प्रभु का वचन सबको मिलेगा। हालेलुया। प्रभु हम आपका धन्यवाद करते हैं, आपके नाम की महिमा करते हैं। प्रभु ये दिन आपने बनाया, इस दिन में हम आपकी स्तुति करते हैं। प्रभु हम उसे बेटर समझते हैं जिसे आप बेटर कहते हो, प्रभु जिसे आप वर्स कहते हो उसे हम वर्स कहते हैं। हालेलुया। खुदावंद आपके वचन से हम बुद्धि लेते हैं, आपका वचन ज्ञान का स्रोत भी है, आपका वचन में रेवलेशन है, आपके वचन में समझ है, अंडरस्टैंडिंग है।
प्रभु ये सभी वर्च्यूज़ हम अपने जीवन में अप्लाई करते हैं, विजडम, अंडरस्टैंडिंग, नॉलेज, रेवलेशन। प्रभु हमारे दिलों को भरे ज्ञान से, प्रकाश से, बुद्धि से, समझ से, और प्रभु हलीमी से, दीनता से, और सबसे बढ़ के हमें भरें यहोवा के भय के रूप से। फिल अवर हार्ट्स विद द स्पिरिट ऑफ द फियर ऑफ द लॉर्ड। लॉर्ड आई प्रे फॉर दीज पीपल हु आर ऑनलाइन। सब अपनी आंखें बंद करें, अपने हाथ उठाएं। हम प्रभु से एक ही चीज़ मांगेंगे, प्रार्थना करेंगे प्रभु के आगे। मेरे संग संग कह बोलें, बोले प्रभु मुझे यहोवा के, यहुआ के भय के रूह से भर दे। मेरे संग बोलें, प्रभु मुझे हशेम यहुआ के भय के रूह से भर दे। बोले मेरे संग, प्रभु मुझे हशेम यहुआ के भय के रूह से भर दे। प्रभु मेरा दिल हशेम यहुआ के भय के रूह से भर दे। अब प्रार्थना करें मेरे साथ, कहें प्रभु मुझे स्वर्गीय बुद्धि से भर। प्रभु मुझे स्वर्गीय बुद्धि से भर। प्रभु मुझे समझ दे, समझ दे। भाई और बहनों, ये जब वर्चू हम मांगेंगे ना, फिर चतुराई नहीं रहेगी हमारे अंदर। जो चलाकी करते हैं ना लोग, ईसाई लोग बहुत चलाकी से पेश आते हैं, बड़ी चतुराई से, बड़ी डिप्लोमेसी होती है उनके अंदर, बहुत पॉलिटिकली करेक्ट होते हैं। तो ये सब चीज़ें खुदावंद आपके अंदर से निकालेगा। ये कुटिलता होती है, कुटिलता समझते हैं, कनिंगनेस। लोगों की बहुत सारे ईसाइयों के अंदर कनिंगनेस भरी पड़ी है, कूट कूट के वो दूसरों से डील करते हैं कनिंगनेस से। परमेश्वर कनिंगनेस निकालेगा आपके अंदर से, ताकि मसीह के जैसा। आपको मालूम, मैंने एक बार आपको बताया था, 7 ऐसी बातें हैं जो यीशु मसीह जब हमें देखता है ना, तो हमारी ओर अट्रैक्ट होता है। कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनकी ओर यीशु मसीह अट्रैक्ट होता है। तो क्या 7 बातें हैं? 7 बातों में से एक मैंने आपको बताई है, वो 7 बातें। एक बात है जिसे देख के यीशु मसीह अट्रैक्ट होता है, नथैनियल जब यीशु मसीह के पास आता है तो यीशु मसीह कहते हैं, देखो सच्चा इसराइली, इन हिम देयर इज नो गाइल। अंग्रेजी में गाइल वर्ड है, लेकिन आपको मालूम ओरिजिनल वर्ड क्या है? ओरिजिनल वर्ड है छल, नहीं है छल। बहुत सारे लोग छल से भरे होते हैं। मुझे बहुत सारे पास्टरों ने यूज किया, मैंने बहुत सारा सहायता की, चर्चेस बनाए, घर बनाए, उनको मोटर बाइक संसाधन ले लेके दिए, उनके बच्चों के एजुकेशन के लिए, बहुतेरों के लिए किया। जब उनका मतलब समाप्त हो जाता है, वो पीछे से लात मारते हैं लोग। तो ऐसी परिस्थिति में क्या होगा? शैतान आपके पास आएगा, शैतान आपको कहेगा दूसरों की सहायता मत कर, लोग तो बहुत घटिया हैं। लेकिन आपने शैतान को भगाना है, हमें दूसरों की सहायता करते ही रहना है। हालेलुया, मदद सहायता करते ही रहना है। हो सकता है आपको 100 में से 20 लोग झूठे मिले हों, 100 में से 30 लोग झूठे मिले हों, लेकिन 100 में से 70 लोग जिन्वन होंगे, अच्छे होंगे, वफादार होंगे, कृतज्ञ होंगे, दिल में प्रेम होगा उनके। हालेलुया, और वो गाइल नहीं होगा उनके अंदर। यीशु मसीह नथैनियल को देख के प्रसन्न इसलिए हुए कि नथैनियल के अंदर वल छल नहीं है। पंजाबी में हम कहते हैं, लोग होते हैं सीधे साधे, जलेबी की तरह आपके जीवन से लेके जाएंगे। मेरे जीवन से बहुत लोग लेते हैं, प्रभु कहता है तू बहता दरिया है मेरा, तुझ में से ले लेके जाएंगे। लेकिन बहुत से लोग किसी दूसरे को बताएंगे नहीं कि हमने ब्रदर विनोद से हासिल किया ये। मैं जानता हूं ऐसे सैकड़ों प्रीचर्स, पास्टर्स, जो टीचिंग लेके उसी टीचिंग से सिखाते हैं लोगों को थोड़ा बहुत इधर उधर करके, पर कभी ये नहीं बताते कि हमने पास्टर विनोद से ये बातें सीखी हैं। कभी नहीं बताते, क्योंकि उन्हें लगता है हम छोटे हो जाएंगे। लेकिन हकीकत क्या है भाई और बहनों? एक धर्मी व्यक्ति जिसके अंदर गाइल नहीं होता, वो हमेशा क्रेडिट देता है। हम सब रिसोर्स हैं, हम सोर्स नहीं है, मैं सोर्स नहीं हूँ, सोर्स जीसस है। हम सब रिसोर्स हैं, तो आपको अप्रिशिएट करना है उन्हें, चतुराई से पेश नहीं आना, उनके उन बंदों के आशीर्वाद में रहना है जिनके द्वारा आपको आशीष मिली है।
ताकि आपके जीवन पे आशीष बनी रहे। मैंने भाइयों और बहनों बहुत सारे जवानों को बाइबल स्कूल पढ़ने के लिए भेजा और 3 साल BTH M.Tech करवाई, कईयों को, एक नहीं बहुत, आई डोंट वांट टू टेल द नंबर, आई नो दैट इज बिटवीन द लॉर्ड, बट मैनी फॉर द पास ऑलमोस्ट 20 ईयर्स हैव बीन डूइंग इट। मैंने बाइबल कॉलेजेस के अंदर ऐसे स्टूडेंट्स को स्पॉन्सर किया, सिर्फ 1.5 लाख रुपया उनकी BTH पे, आई पेड द मनी, गॉड गेव मी, आई पेड इट, दे डोंट इवन नो हु पेड फॉर देम, आई टोल्ड द बाइबल कॉलेज यू विल नॉट लेट देम नो हु पेड फॉर यू, आई गॉड मेड मी कवर एवरीथिंग, ऑल देयर एक्सपेंसेस, एंड दे आर पास्टर्स, सम इन कर्नाटका, सम इन आंध्रा, फ्यू इन उड़ीसा, सम इन वेस्ट बंगाल, सम इन UP, फ्यू इन बिहार। सो कंटिन्यू टू कीप ऑन डूइंग गुड। मैनी मैनी पीपल हर्ट मी, आई क्राइड, आई वॉज अपसेट फॉर मैनी डेज, आई वॉज हर्ट, आई वॉज वूंडेड, आई एम नॉट सेइंग आई वॉजंट, मैं प्लास्टिक का बना तो नहीं हूँ, लेकिन मैं रिकवर करता हूँ, परमेश्वर का कलाम मुझे फिर खड़ा कर देता है। प्रभु कहता है कि तूने तो कुछ नहीं खोया, इट इज़ दे हु लॉस्ट, जो तुझे यूज करके गए, इट इज़ दे हु लॉस्ट, उनको नहीं पता उन्होंने कितना बड़ा ट्रेजर खोया है, तूने कुछ नहीं खोया। आइए मिलके गाएं, हालेलुया। ना कुछ लाए उस दुनिया में, ना कुछ लाए इस दुनिया में, ना कुछ ले जा सकते हैं, यीशु है दुनिया का नूर, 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 नूर यीशु पा सकते हैं, नूर यीशु पा सकते हैं, ना कुछ लाए इस दुनिया में, ना कुछ ले जा सकते हैं, दुनिया का मगलूब करने वाला कौन हो सकता है, ईमान यीशु से मामूर, ईमान यीशु से मामूर, ईमान यीशु से मामूर, ईमान यीशु से मामूर, रूहे हक पा सकते हैं, रूहे हक पा सकते हैं, हालेलुया हालेलुया, गाइए हालेलुया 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 हाले रे बाला जाना जगा दे देले हे दे रे मेघना जला हे देने दे रे रे जने रे गे बने यही जगा जाना जगा दल बना बेरे गाला जाना जला जरा सा देने दे रे दे रे गे बना दारा जला हे ला ला जगा दाना जला दारा रा रा मगाना जा देने दे रे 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 देने रे बने बेरे गे दादा बनो कोरो सो कोरो गो जाना सा मे केरे गे डेले जे गे बखा लगा जाना जगत रगा डाला जगा दाला लाला हे रे गे जाना जला शगडला बना दर जगडल जला हिला लग जन जला हालेलुया ब्लेस यू लॉर्ड लॉर्ड वी ब्लेस योर नेम ब्लेस योर नेम ब्लेस योर नेम परमेश्वर का आत्मा पिछले कुछ महीनों से मुझे अगुवाई कर रहा है कि एक ऑनलाइन बाइबल स्कूल मैं शुरू करूं।
तो मैं प्रार्थना कर रहा हूँ प्रभु से, प्रभु उसका सब व्यवस्था करे। एक प्रॉपर मैं स्टूडियो सा बनाना चाहता हूँ और बहुत से इक्विपमेंट चाहिए मुझे, रिकॉर्डिंग स्टूडियो, वीडियो और ऑडियो रिकॉर्डिंग स्टूडियो टाइप चीज। तो प्रार्थना करिएगा, यहोवा परमेश्वर सब मुहैया करेगा। मैं आत्मा में देख रहा हूँ कि बहुत अद्भुत काम आने वाले दिनों में प्रभु करने जा रहा है। परमेश्वर का सच्चा कलाम, असल में क्या लिखा है कलाम में, हिब्रू में क्या लिखा है, ग्रीक में क्या लिखा है, लैटिन में क्या लिखा है, अर्ली चर्च फादर क्या कहते थे, जो ओरिजिनल शिक्षा थी प्रेरितों की वो क्या थी, कहाँ कलाम को तोड़ा गया, कौन सी बाइबल ट्रांसलेशन में कौन सी करप्ट काम किया गया, कैसे कलाम को तोड़ मरोड़ के पेश किया गया, शब्दों का अर्थ क्या है, इटिमोलॉजिकल स्टडी क्या है, ये सब अध्ययन करेंगे गहराई से। और ऑनलाइन BTH, ऑनलाइन MTH हम शुरू करेंगे आने वाले समय में, और प्रॉपर इसकी क्लासेस और बेटर इंटरनेट कनेक्शंस के साथ बेटर इक्विपमेंट हमें, मुझे आत्मा में देख रहा हूँ प्रभु देने जा रहा है। मुझे कुछ मॉनिटर्स चाहिए, बढ़िया कंप्यूटर्स चाहिए रिकॉर्डिंग के लिए, बढ़िया कैमरास वगैरह। तो गॉड इज़ गोइंग टू प्रोवाइड अस एवरीथिंग, ताकि आपको स्क्रीन पे सब कुछ दिखाई दे, एक स्क्रीन पे पूरे नोट्स, हिब्रू ग्रीक लेटर्स वर्ड्स पिक्चर्स मैंने आपको जो दिखानी वो दिखाई दें, जो मैंने, मैं मैप से स्टडी कराता हूँ पूरे मैप के साथ, पूरी तस्वीरों के साथ, आर्कियोलॉजिकल एविडेंस, साइंटिफिक एविडेंस और अलग अलग यू नो पर्सपेक्टिव के साथ, साइंस विज्ञान फिजिक्स क्वांटम फिजिक्स सब चीज़ों को रिलेट करके प्रभु के कलाम का समग्र, एक संपूर्ण रीति से प्रभु के कलाम का अध्ययन। हालेलुया, प्रभु का धन्यवाद हो, ये सब कुछ प्रभु करने जा रहा है। हालेलुया, और प्रार्थना कीजिए, मेरी आत्मा में प्रभु डाल रहा है, मुझे दिखा रहा है कि मैं ट्रैवल करने जा रहा हूँ बहुत जल्दी अलग अलग नेशंस में और अलग अलग कंट्रीज़ में काम को इस्टाब्लिश करने के लिए, ग्रुप झुंड बनाने के लिए अलग अलग देशों में, एक नई इनिंग प्रभु कह रहा है कि तू करने जा रहा है शुरू। तो इन सब के लिए आपकी प्रार्थनाएं ज़रूरी हैं, उपवास प्रार्थनाएं। हम उपवास और प्रार्थना में ही रहते हैं, कुछ दिन खा लेते हैं उसके बाद उपवास में ही रहते हैं। और अभी हम 40 दिन के उपवास के लिए प्लान कर रहे हैं, जो 40 दिन तो नहीं रख सकते बहुत सारे लोग, उसमें आप 2-3 दिन रखा करें फास्टिंग में जाके, जो हमने पाना है प्रभु के चरणों से पाना है, हमने लोगों से मांग के नहीं लेना, हमने पाना है यीशु मसीह की हजूरी में। जो मैं लूँगा यीशु मसीह के चरणों से लूँगा, मैं यीशु मसीह के चरणों में जाऊँगा तो दो बातें हैं सुनिए, एक तो ज़मीन देती है हमें। मैंने एक दिन आपको मैसेज दिया था कि यहोवा परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी को बनाया, जेनेसिस 1:1 में, बेरेशित 12 एलोहिम एथ हाशमाइम वा एथ हाअरेट्स। यहोवा ने स्वर्गों को, ओरिजिनल भाषा में लिखा है शमाइम प्लूरल है, स्वर्गों को बनाया और पृथ्वी को बनाया। उसके बीच में सेकंड वर्स में रिबेलियन आ गया, वो गिरा दिया गया, अंधकार का राजा, और जल प्रलय आई, सब कुछ जल में विलीन हो गया। जेनेसिस 1:3 में परमेश्वर कहता है लेट देयर बी लाइट, और वो रोशनी है यीशु मसीह। परमेश्वर उस लाइट को क्रिएट नहीं कर रहा है, ही जस्ट सेड लेट देयर बी लाइट, ही इज नॉट क्रिएटिंग, बी केयरफुल, दैट लाइट इज जीसस। आप जेनेसिस पढ़ेंगे, अभी सूर्य चौथे दिन पैदा होता है, सूर्य चांद तारे, तो वो जो पहले दिन से, जो पहले दिन की रोशनी है, लेट देयर बी लाइट, वो कौन है, वो जीसस है। यीशु मसीह को इनवाइट किया जा रहा है पिता के द्वारा, और यीशु मसीह आ रहा है। और यूहन्ना रचित सुसमाचार पढ़िए, वहां पे लिखा इन हिम वॉज द लाइफ एंड द लाइफ वॉज द लाइट ऑफ मैन, और लिखा है ऑल थिंग्स वर क्रिएटेड बाय हिम एंड नथिंग इन द क्रिएशन वॉज क्रिएटेड दैट विच वॉज नॉट क्रिएटेड बाय हिम। सृष्टि में जो कुछ है वो सब कुछ यीशु मसीह के हाथों से बनाया गया है। और मैंने आपको बताया 12 केवल खुदा कर सकता है, परमेश्वर 12 करता है जेनेसिस 1:1 में। 12 का मतलब टू क्रिएट द यूनिवर्स आउट ऑफ नथिंग,
There was nothing existing. There was no raw material. There were no atom, electron, proton. There was no energy. God spoke His word and He created everything. Man cannot do that. Man requires pre-existing material to create anything new. But God doesn't. He's almighty. He just did bara. Hallelujah. He did bara and created everything. तो अब ध्यान से अगर कलाम को पढ़ेंगे, परमेश्वर ने पृथ्वी को बनाया और परमेश्वर ने आकाशों को बनाया, हेवंस को बनाया. तो अब परमेश्वर जब सृष्टि करता है छह दिन में, परमेश्वर क्या करता है? यीशु मसीह सृष्टि पृथ्वी को बोलता है. पढ़िए कलाम को गौर से. वो जो उसने क्रिएट किया उससे बोलता है. वो कहता है पानी पानी लिविंग क्रिएचर से भर जाए, पृथ्वी लेकर आए जानवर पक्षी. तो जो उसने पहले बनाया उसको कमांड कर रहा है परमेश्वर. क्रिएशन में से सब चीजें निकाल रहा है. लेकिन एक खूबसूरत बात है, जब वो बंदे को बनाता है ना, मेरे बाप को आपके बाप को, जो हमारा पहला बाप है एडम, हमारी माँ हवा, जब उन्हें बनाता है तो यहोवा परमेश्वर क्या करता है? यहोवा परमेश्वर क्रिएशन को नहीं पुकारता उस समय. यहोवा परमेश्वर अपने आप को पुकारता है. यहोवा परमेश्वर पृथ्वी को बोलता है ये चीज पैदा कर दे, समुद्र को बोलता है ये चीज पैदा कर दे. वो पैदा करते हैं. लेकिन जब वो आदम को, हमें आपको, आप सब जो सुन रहे हो वचन, हमें आप सबको जब यहोवा बनाता है वो क्रिएशन से बात नहीं करता, बल्कि वो अपने आप से बात करता है. वो कहता है लेट अस मेक मैन इन आवर ओन इमेज एंड इन आवर ओन लाइकनेस. आओ हम मनुष्य को अपने स्वरूप और अपनी समानता में बनाएं. यहोवा पिता, यहोवा पुत्र, यहोवा रू. हालेलुया. यहोवा पिता, यहोवा पुत्र, यहोवा रू. कुछ लोग कहते हैं, जो जिन्हें हम मोटे तौर पे जीसस ओनली कह देते हैं, कि यीशु दे नाचे बपतिस्मा देना है जी. यहोवा पिता भी यीशु है, यीशु भी यहोवा है, पाखरू भी यहोवा. सब आटा दलिया करके बोलते इक्की इक्की है. तो वो लोगों की क्या टीचिंग है? वो लोग ये टीचिंग देते हैं, बाइबल बताती है पुराने नियम में दो यहोवा हैं. पढ़ लीजिए, हिब्रू टेक्स्ट का अध्ययन कीजिए, मेरे संग बात कीजिए, इब्रानी के अंदर टेक्स्ट पढ़ें क्या लिखा है वहां पे. एक है यहवे फादर, एक है यहवे सन. गॉड इज बाइनरी इन द ओल्ड टेस्टामेंट. बाइनरी, वन इज यहवे फादर एंड द अनदर इज यहवे सन. दे आर इटर्नल हैं वो, इटर्नल. हालेलुया. कोई मेरे से बहस कर रहा था कनाडा से, तो मैंने उनको अच्छी डोज दी कलाम से और मैंने उनको कुछ वचन बोले. मैंने बोला इसका मुझे अर्थ समझा दीजिए. अच्छा, अभी 5 महीने हो गए, उनका कोई जवाब नहीं आया. मैंने कहा मेरे को कॉल कर लेना आप. तो लोग जाना नहीं चाहते हिब्रू ग्रामर में. नहीं जी, पंजाबी काफ़ी है जी. भाई पंजाबी दे विच तां नहीं लिखिया गया सी कलाम. यीशु मसीह पंजाबी ते नहीं सी बोलता भाजी. मरियम नूं आ के स्वर्गदूत ने पंजाबी च तां नहीं दस्या सी इहदा नां यीशु रखी. कहते हैं ना जी जीसस के नाम में बैप्टिज्म देना, तो मैं पूछता हूँ कौन से नाम में बैप्टिज्म देना है बताइए. उसका नाम तो है यहूशा हमशियाक. जो नाम गेब्रियल देता है मरियम को, इसका नाम यहूशा रखना. तो आप यहूशा हमशियाक के नाम में बैप्टिज्म देते हो. कितनी बाल की खाल निकालते हैं लोग, हेयर स्प्लिटिंग थियोलॉजी जस्ट टू कन्फ्यूज पीपल. आई गेव हिम अ स्क्रिप्चर, दैट जेंटलमैन फ्रॉम कैनेडा. आई आस्क्ड हिम Tell me what it means, what is written in Daniel chapter number 7 and verse number 13. Let me read that verse for you. I saw in the night visions, and behold, one like the Son of Man came with the clouds of heaven, and he came to the Ancient of Days, and they brought him near before him. Daniel is seeing a vision in Daniel 7:13. Daniel 7 ke 13 mein. Daniel is having a very profound vision. He sees a son of man. There is a son of man in heaven. Even before he came in the womb of mother Mary. मरियम की कोख में आने से पहले की बात है ये. दानियल यीशु मसीह के देहधारीकरण से 700 साल पहले ये दर्शन देख रहा है. Jesus, before Jesus incarnated, Daniel is having this vision 7 years before, and he is seeing him as son of man. Where was Son of Man? He was in heaven. And the Son of Man is coming to the Ancient of Days. Who is the Ancient of Days?
Yahweh the Father. And who is this Son of Man? This Son of Man is uncreated, everlasting, ever living, ever existing Son of Man. He was always in heaven. आपको मालूम है, आप कलाम को जानते नहीं हो. कलाम में इज़िकियल नबी दर्शन देखता है, यशाया देखता है कि लिविंग क्रीचर्स हैं हेवन में, इटर्निटी में बने हैं, ट्रिलियंस एंड ट्रिलियंस ऑफ ईयर्स पहले बनाए यहोवा ने. वो लिविंग क्रीचर, उनके चार चेहरे हैं. एक चेहरा शेर का है, एक चेहरा ईगल का है, एक चेहरा बैल का है, और एक चेहरा किसका है? इंसान का है. तो इंसान तो हेवन में इटर्निटी से है भाई. इंसान को तो, एडम को तो बाद में बनाया यहोवा ने. ही ऑलवेज एग्जिस्टेड, वो पहले से ही है हेवन में. इंसान की सूरत पहले से ही है. लिविंग क्रीचर के चार चेहरे हैं. लायन जो होता है एनिमल किंगडम का बादशाह होता है, ईगल जो होता है हाई होराइजन में उड़ता है बर्ड किंगडम का बादशाह होता है, और बैल जो होता है वो लेबर करने वाले एनिमल्स का सरताज होता है, और मैन जो है ह्यूमन किंगडम का क्राउनिंग मास्टरपीस है. मनुष्य तो पहले ही है हेवन में, सन ऑफ, उसकी शक्ल तो पहले से ही है. वो लिविंग क्रीचर के अंदर उसकी शक्ल है. तो ये बड़े गहरे भेद हैं कलाम के. दानियल 7:13 में सन ऑफ मैन जो है वो इटर्नल है, और यहूदी जानते हैं ये बात. इसीलिए आपको मालूम, खुदावंद यीशु मसीह अपने आप को सन ऑफ गॉड कहना ज्यादा पसंद नहीं करता था. यीशु मसीह ने सन ऑफ गॉड से लगभग 12 बार अपने आप को, 12 टाइम्स मोर यीशु मसीह ने अपने आप को कहा है सन ऑफ मैन. हालेलुया. ही चेरिशेस टू कॉल हिमसेल्फ सन ऑफ मैन. जो जलाल का बादशाह है वो अपने आप को इब्ने आदम कहता है, सन ऑफ मैन कहता है, लेकिन जो मिट्टी के पुतले हैं हमारे जैसे छोटे छोटे आदमी, हम अपने आप को कहते हैं ओवर आर्चिंग बिशप, हिज एक्सलेंसी राइट रेवरेंड लेफ्ट रेवरेंड, हिज एक्सलेंसी ग्रेट चीफ अपोसल मेजर माइनर ओवर आर्चिंग पास्टर. बड़े बड़े फैंसी टाइटल लगाते हैं. हमारे जैसे साधारण लोगों को तो पता भी नहीं होता उनका मतलब क्या है. लेकिन जो सृष्टि का मालिक है वो अपने आप को सिंपली क्या कहता है? सन ऑफ मैन, इब्ने आदम, इंसान का पुत्र, मनुष्य का पुत्र. लेकिन जब वो अपने आप को कहता है ना मनुष्य का पुत्र, पढ़िएगा कलाम में यीशु मसीह क्या कहता है यहूदियों को, कहता है यू विल सी द सन ऑफ मैन कमिंग ऑन द विंग्स ऑफ ग्लोरी. फिर कहता है यू विल सी द सन ऑफ मैन सीटेड एट द राइट हैंड ऑफ मैजेस्टी. तुम सन ऑफ मैन, तो वो गुस्से से भर जाते हैं और पत्थर उठा लेते हैं मारने के लिए, क्योंकि उन्हें पता है कि एक इटर्नल सन ऑफ गॉड है हेवन में, लेकिन उन्होंने उसे ग्रहण नहीं किया. वो सन ऑफ मैन, इटर्नल सन ऑफ मैन इब्ने आदम केम डाउन ऑन द अर्थ एंड ही वाज टेलिंग आई एम द सेम वन, डैनियल 7:13, बट दे डिडंट, दे रिजेक्टेड हिम. हालेलुया. तो बहुत गहरे भेद हैं भाई और बहनों कलाम में. आइए बड़ी हलीमी से सीखें, घमंड से ना भरें, दीनता से सीखें, और एक्नॉलेज करने में कुछ नहीं घिसता आपका कि मैंने सीखा उनसे या मेरे को आशीष मिली. ये गवाही का हिस्सा होता है, समझ रहे हैं आप? हम्बल बने, प्रभु और आपको आगे ले जाएंगे, नहीं तो वहीं स्टक हो जाएंगे. जितना थोड़ा बहुत ज्ञान मिला ना वही बस रह जाएगा आपके पास. शैतान आपके दिल को अहंकार से, घमंड से भर देगा. हालेलुया. आज दिन में एक स्पेल हम दुआ का करेंगे. मैं फिर ऑनलाइन होऊंगा थोड़ी देर के बाद. हम आधा घंटा प्रार्थना करेंगे, सिर्फ वी विल प्रे. और आप अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट भेज सकते हैं मुझे. अभी लेट मी चेक, इट इज़ 10:00, 12:00 एग्जैक्टली करेंगे हम प्रेयर स्पेल. 12 एग्जैक्टली, 12 बजे पूरे जुड़ जाइएगा. 12 बजे केवल प्रार्थना होगी. शाम को 5:30 या 6 मैं वीडियो मोड में आके हम और कर्सेस के ऊपर सीखेंगे, सेल्फ इन्फ्लिक्टिंग कर्सेस के ऊपर. हालेलुया. प्रभु यीशु मसीह आप सबको बरकत दे. ब्रदर अयूब सबीर फ्रॉम पाकिस्तान, आई एम ब्लेस्ड हू ब्रदर एंड आई लुक फॉरवर्ड टू टॉकिंग टू यू. एक्चुअली लास्ट नाइट होल नाइट आई डिड नॉट स्लीप, सो देर वॉज नो पॉइंट ऑफ वेकिंग अप इन द मॉर्निंग. द टाइम व्हेन आई वेक अप मच लेटर आई वेंट टू स्लीप. सो this morning we couldn't have early morning devotion, but I was by myself. Sometime I have to have my own spells.
So God bless you, brother Ayub Sabir, and look forward to talking to you. Prabhu, aap sabko barkat de. Once again, Sunita Korji from Britain, aapko janamdin ki bahut bahut mubarak. Khudavand aapko bahut barkat de. Hallelujah. Aur bhaiyo aur behno, ye baatein seekhe hum. Parmeshwar ke kalam ki gehri baatein. Apna charitra badliye. Apna jeevan masi ke jaisa banaye hum. Hallelujah. Hallelujah. Okay, brother Ayub, you are originally from Pakistan, but you are in Maryland. I was in Maryland. I was with Pastor Ernest Mull. We came, I think this was 2001 or two. We came together. We had a meeting in Maryland. I knew Pastor Ernest Mull real well. I ministered in his conventions for the space of almost 12 years. We traveled together in different nations also. And Maryland mein bhi main aaya hoon. Hallelujah. So I look forward to talking to you today. Aap sabko khudavand bahut bahut barkat de. 12 baje exact we will pray and seek the face of the Lord. Aapki prarthana bintiyan 12 o'clock exact mujhe aapne bhejni hai. Jab hum aadha ghanta prarthana kar chuke honge uske baad bhejni hai aapne. And we will be interceding for each one of you. Hallelujah. Yes, brother, I will definitely. I ministered in all those churches. Maryland mein do group mein main gaya tha shayad. Hallelujah. Khudavand aap sabko bahut barkat de. Main 12 o'clock aapse bhent karunga. Looking forward to see you 12 o'clock. Brother Ayub Sabir, maybe, you know, after 10 minutes we can talk. Prabhu aapko aashish de, jai masi ki.